नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो आज हम एक सीलिंग फैन है जो कि आज हम इसको खोलेंगे। ये चलते समय आवाज़ कर रहा था, तो आज हम इसको खोल के चेक करेंगे वायरिंग गड़बड़ है या कोई और प्रॉब्लम है। तो फैन को खोलने से पहले हम इसके सारे वायर को अलग कर देंगे, कनेक्शन को, और इसके जो कॉइल का वायर है दो चारों, तो इसमें हम पहले इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे कि कंटिन्यूटी बता रहा है या नहीं। इसका वायरिंग चेंज करने का प्रोसेस दिखाएंगे आपको। ये देखिए खुल गया और इसका शाफ्ट कट गया। वायरिंग नीचे वाली जाम होने के कारण शाफ्ट घूम गया अंदर वायरिंग में, तो इससे वायरिंग हल्का सा कट गया है। तो हम पहले वायरिंग में ही उसको क्या बोलते हैं, वायरिंग को शाफ्ट में फिक्स कर लेंगे, उसके बाद तब फिट करेंगे। और ये नीचे वाली वायरिंग को निकाल लेते हैं पहले बॉडी से, नीचे वाले कवर से बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए नीचे वाली वायरिंग निकल गई। वायरिंग देखें 6201 नंबर वायरिंग नीचे लगती है, तो इसको हम पहले शाफ्ट में फिक्स कर लेंगे। इसके आगे वाली जो वायरिंग है उसको भी चेंज करना है, तो अब इसको पहले निकाल देते हैं। पीछे वाली वायरिंग को लगा के और आगे वाले कवर को अलग कर देते हैं। तो आगे वाली वायरिंग भी चेंज करना है, तो पहले कवर निकाल देते हैं। कवर को निकाल दिए तो इसका कंटिन्यूटी चेक किए तो भी सही है। कवर निकालने के बाद भी कंटिन्यूटी चेक कर लेना चाहिए, ताकि हो सकता है झटका मारने से पेपर हो या खसक जाता है, इधर उधर हो जाता है, तो बॉडी अर्थ हो जाता है फैन। इसके लिए बार बार हम कंटिन्यूटी चेक करते हैं। अब इसके आगे वाले कवर की वायरिंग को निकालते हैं और इसमें भी नई वायरिंग डालेंगे। अब इसमें एक नई वायरिंग डालेंगे। वायरिंग डालने के बाद इसको कवर को ऊपर से लगा देंगे, पहले फ्रंट कवर को हाथ से प्रेस करके बैठा दिए, बैठ गए। और ये पीछे वाले कवर को बैठाएंगे, इसका जो कसने वाला है उसको सीधा करके, तो देखिए हम इसको प्रेस कर डाल के फिक्स कर लेते हैं। उसका जो सेंटर में है होने के बाद उसको ज़्यादा इधर उधर ना करना पड़े। कनेक्शन में या कोई दिक्कत हो या कोई किसी भी प्रकार की कोई अगर समस्या आती है आपको, तो आप हमें कमेंट करेंगे, हम आपको ज़रूर बताएंगे। अब इसका कनेक्शन सीधा कर लिए हम, और ये देखिए सीधा चलने लगा।